हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष हांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं होम्योपैथी के एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में, और वो है जस्टिशिया एरेटोडा, जिसे कि वसाका नाम से भी जाना जाता है। इस मेडिसिन का अपने चिकित्सीय गुणों के कारण वेरियस सिस्टम ऑफ मेडिसिन में भी यूज़ किया जाता है। इसे आयुर्वेदिक, यूनानी, होम्योपैथी और सिद्धा सिस्टम में एक्सटेंसिवली यूज़ किया जाता रहा है। तो चलिए जानते हैं इस मेडिसिन के बारे में। यदि आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक ज़रूर से देखिए, क्योंकि इसमें मैं इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करने जा रही हूँ। तो ये जो मेडिसिन है जस्टिशिया एरेटोडा, जिसे आम तौर पे हिंदी में अडूसा के नाम से जाना जाता है, ये भारत में बहुतायत में पाई जाती है और आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल कई समय से किया जा रहा है। ये एक ट्रेडिशनल मेडिसिन के रूप में भी विख्यात है और इसको अब इंट्रोड्यूस कर दिया गया है यूरोपियन कंट्रीज़ में भी, और उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो मेडिसिन है इसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई है, पर्टिकुलरली रेस्पिरेटरी ट्रबल्स में। और प्रेजेंट टाइम में जब हम बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं एस्पिडोस्पर्मा के बारे में, ये ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा देती है, तो ये जो जस्टिशिया एरेटोडा है ये भी इस तरह के रोगों में एक बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन के रूप में है। तो इसमें एक जो अल्कलॉइड पाया जाता है जो उसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, उसे वेसिन कहते हैं। और इस वेसिन की वजह से जो इसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी है, यानी कि जो सूजन को कम करके उसको ठीक महसूस कराता है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ है जिसकी वजह से ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। साथ ही में ये एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। म्यूकोलाइटिक एजेंट का मतलब होता है कि जो कफ जमा होता है उस म्यूकस को ये लिक्विफाई करता है, और कफ जो है वो लिक्विफाई करके छाती में से बाहर निकालने में काफ़ी ज़्यादा सहायक है। साथ ही इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ हैं, यानी रोगाणु रोधक यानी या जीवाणु रोधक प्रॉपर्टीज़ है। तो इसीलिए इसका यूज़ जो है वो ट्यूबरक्लोसिस के केसेस जो श्वसन से रिलेटेड है उसमें भी किया जाता है। साथ ही में इसका जो उपयोग है वो ब्रोंकाइटिस में, या जिसे हम बोलते हैं ब्रोंकियल कैटार। ब्रोंकियल कैटार एक ऐसी कंडीशन है कि जहाँ पर ब्रोंकाई में जो किसी कारण से जब एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन बढ़ जाता है, या तो ये एलर्जी की वजह से हो जाता है या किसी और कारण से हो जाता है, तो वहाँ पर ये जो कटार है उसको कंजेशन को कम करके म्यूकस को लिक्विफाई करके कफ के रूप में बाहर निकालने में सहायक है। इसीलिए ये एक एक्सपेक्टोरेंट की तरह भी यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ में एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज़ भी है, और साथ ही साथ में ये एंटी हिस्टामिनिक की तरह भी कार्य करता है। तो देखा आपने ये जो जस्टिशिया एरेटोडा है ये अपने आप में कितनी सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ लिए हुए है, और इसीलिए इसका उपयोग जो है वो हम श्वसन तंत्र के लिए किया करते हैं। इसके बहुत सारे दूसरे डेरिवेटिव्स भी हैं, जैसे ब्रोमोहेक्सिन है। इसका इस्तेमाल जो है मसल्स के रिलैक्सेंट के तौर पे किया जाता है, और ये भी कफ निकालने में सहायक है। तो यहाँ जो एक प्रसिद्ध होम्योपैथ हैं जिन्होंने बुक भी लिखी हुई है, अलेक्जेंडर एल ब्लैकवुड, उन्होंने यहाँ तक कहा है कि जस्टिशिया एरेटोडा अगर सही टाइम पर दिया जाए तो कफ के कारण एक भी डेथ नहीं हो सकती। इतनी पावरफुल है ये मेडिसिन, और इसका इस्तेमाल भी जब जब किया गया तो ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट दिए। तो चलिए हम देख लेते हैं कि कौन सी ऐसी सिचुएशंस हैं जिनमें ये वर्क करता है। ये श्वसन तंत्र पे, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे भी इफेक्ट करता है, और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर। यदि किसी को सर्दी, जुकाम, नाक में से बहुत ज़्यादा पानी बहना, आँख में से डिस्चार्ज होना, ये कंडीशन आ रही है, तो उसमें जस्टिशिया एरेटोडा काम करता है। साथ ही में अगर गले में दर्द है, गले में खराश है, तो जस्टिशिया एरेटोडा का इस्तेमाल किया जाता है। फिर हम आते हैं लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर, कि जहाँ पर अगर
कफ हो रहा हो, किसी को खांसी आ रही है, तो खांसी के लिए किसी भी तरह के कफ में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और यदि छाती में कफ जमा है, जैसे कि हम ब्रोंकियल कैटार बोलते हैं, तो उसमें ये इस्तेमाल किया जाता रहा है। साथ ही में अगर निमोनिया जैसी कंडीशन भी डेवलप हुई है, उसके लिए इसका यूज़ है। निमोनिया के साथ साथ ब्रोंकाइटिस या अस्थमा जैसे अगर रोग हैं, तो उनमें भी इसका ज़्यादा इस्तेमाल है। अब ये जो काम करता है वो किस तरीके से करता है, तो एक्सपेरिमेंट्स हुए या रिसर्च की गई और उसमें ये पाया गया कि जो फाइनर टाइप के ब्रोंक्यूल्स होते हैं, तो उनको ये डायलेट करता है और उसमें जमा हुए म्यूकस को बाहर करता है, और इस तरीके से ये एक एक्सपेक्टोरेंट की तरह भी कार्य करता है। तो प्रेजेंट सिचुएशन जो कोविड-19 की चल रही है, तो उसमें हम देखते हैं कफ में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, म्यूकस बहुत जमा हो जाता है, रैटलिंग ऑफ म्यूकस होती है, जिसके कारण पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत, और साथ ही में ये रेस्पिरेशन को ऑब्स्ट्रक्ट करता है, और जिसकी वजह से ये SpO2 लेवल जो होता है वो लो हो जाता है। तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल भी हम इस प्रकार से कोविड-19 की सिचुएशन में कर सकते हैं। तो ये एस्पिडोस्पर्मा की तरह ही यूज़फुल मेडिसिन साबित हो सकती है, यदि हम इसको लक्षणों के आधार पे देंगे। तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और साथ ही में बेल आइकन पे ज़रूर से प्रेस करिए, ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। स्टे हेल्दी विथ होम्योपैथी। थैंक यू।